हेलो फ्रेंड्स नमस्कार जय जगन्नाथ देखु मुझे भुवनेश्वर एयरपोर्ट स्थित डाकोटा एरोप्लेन पाखे ठिया देखु मो पछपटे ही डाकोटा एरोप्लेन थुआई राति बेलार डाकोटा एरोप्लेन दृश्य देखु चारिआडे पूरा लाइट लगी पूरा पूरा झलसुची आपड़ जदि के आसवे देखापी आसतु भुवनेश्वर एयरपोर्ट आसवे और से देखिए कि डाकोटा एरोप्लेन एठारे पूरा थुआई आप आसिले देखिपारे देखुए मो पछपटे डाकोटा एरोप्लेन जोटा कि बिजू बाबूर डाकोटा एरोप्लेन